काफी लोगों को देखा गया है कि जो स्पोर्ट्समैन और स्पोर्ट्स वुमेन्स होते हैं उनके जब कभी वो वर्कआउट करते हैं तो वर्कआउट के दौरान क्या होता है उनके शोल्डर में कट कट करके आवाजें आने लगती हैं। तो ये आवाजें क्यों आती है? तो देखो ये होता है ऐसा है कि हमारी बॉडी में लिगामेंट्स होती है जो जब डैमेज हो जाता है तो बहुत ज्यादा पेन होने लगता है। ठीक उसी तरीके से हमारे शोल्डर के लिगामेंट्स जब डैमेज हो जाती है, जब हैवी वेट हम लिफ्ट कर रहे होते हो या कहीं भी हल्की सी भी इधर उधर वर्कआउट हो जाती है तो उस बीच में वो लिगामेंट्स डैमेज हो जाती हैं। तो अब क्या कर सकते हैं इसके लिए? आमतौर पर देखा जाए तो ये लिगामेंट्स जो पर्सन प्रॉपर न्यूट्रिशन ले रहा होता है उसकी कुछ ही दिनों में 2-4 दिन में रिपेयर हो जाती है। और जिसकी लंबे समय तक ये प्रॉब्लम चल रही है तो उसके लिए मैं एक सॉल्यूशन बताऊंगा कि एक टैबलेट आती है ग्लूकोसामाइन। तो ये ग्लूकोसामाइन टैबलेट है, ये आप ले सकते हो और ये दिन में 3 बार आपको लेना होता है। लेकिन बेस्ट ये रहेगा कि आप डॉक्टर की एक बार सलाह लें, उसके बाद में इस दवाई को लें। ये ग्लूकोसामाइन एक ऐसी टैबलेट है जो आपके जोड़ों के दर्द के लिए काफी ज्यादा बेटर है। तो वो आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और ऐसे ही और वीडियोस के लिए मेरे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू सो मच।